ओ नो, ये क्या बेबी अकेला यहाँ पर क्या कर रही है? ओ नो, चलो इसको यहाँ पर कुछ सामान यहाँ पर ले आते हैं बेबी का पास में। चलो आप लोग मैजिक को देखो, यहाँ पर ये देखो, बूम, ये देखो बेबी के पास में कितना सारा कार आ चुका है, ये देखो। और कितना सारा टॉय, ये देखो स्कूटर, और ये देखो रिबिट, और ये देखो मुर्गा। ओ नो, मुर्गा तो गिर चुका है। चलो मुर्गा को सीधे करते हैं अच्छे तरह से। ये देखो मुर्गा तो अब तो सीधे हो चुका है। ओ नो, ये देखो रिबिट, और ये देखो लड़की तो स्कूटर चला रहा है। ओ नो, ये देखो पार्क से तो गिर गया है। चलो पार्क से तुम सीधे हो जाओ अच्छे से। ये देखो यहाँ पर तो ये कितना सारा कार को तुम ले आ चुके हैं, ये देखो। ओ नो, ये क्या है? ये देखो ऑयल टैंकर, कितना बड़ा ऑयल टैंकर, ये देखो। ओ नो बेबी, तुम नीच में बैठे हो क्यों? ये देखो तुम्हारे लिए तो हमने तो चेयर भी ले आ चुके हैं। चलो तुम चेयर के ऊपर में उठ जाओ, तुम अच्छे से यहाँ पर बैठ जाओ। चलो बेबी, तुम बैठ जाओ अच्छे से। चलो, ये देखो, ये चेयर से बैठ भी नहीं रहा है बेबी, ये देखो। चलो बैठो अच्छे तरह से बैठो यहाँ पर। ये देखो अब तो बैठ भी नहीं रहा है। चलो, ये देखो अब तो बेबी तो अच्छे से बैठ गया है। वेरी नाइस, इतना प्यारा लड़की, ये देखो। ओनो, दो रेबिट, ये देखो कितना प्यारा। ओनो, ये देखो मुर्गा। चलो मुर्गा तुम आ जाओ बेबी के पास में रहो। ओनो, ये देखो दो रेबिट। चलो रेबिट तुम लोग भी आ जाओ, ये देखो। ओनो पाक्सी, चलो पाक्सी तुम भी आ जाओ, तुम भी यहाँ पर रहो। ये देखो अब तो कितना अच्छा लग रहा है। ये देखो ये बेबी तो यहाँ पर बैठा है। ओनो, ये देखो ये तो टोपी लग रहा है, ये तो बेबी का टोपी है। चलो बेबी को पहना देते हैं। चलो बेबी तुम अच्छे से पहन लो। ये देखो इन टोपी को तो पहन लिया है बेबी ने, कितने अच्छे लग रहा है। और नो, ये देखो स्कूटर, कितना प्यारा स्कूटर, ये देखो ये तो ऐसा चलता है। ये देखो हम तो कितना अच्छा चल रही है स्कूटर। तो चलो तुम चलो यहाँ से। ये देखो वेरी नाइस। चलो स्कूटर तुम भी यहाँ पर रहो। और नो ऑयल टैंकर, ये देखो कितना बड़ा ये ऑयल टैंकर, ये देखो। चलो इसको भी यहाँ पर चलाते हैं। चलो ऑयल टैंकर तुम अच्छे से चलो, ये देखो कितना अच्छा जा रहा है। चलो तुम भी यहाँ पर आओ। ओ नो, ये देखो लड़की तो स्कूटर चला रहा है। चलो लड़की तुम भी यहाँ से चला के चलो। चलो, ये देखो हम तो कितना अच्छा जा रहा है। चलो तुम भी आ जाओ, तुम भी यहाँ पर रहो। ओ नो, ये देखो यहाँ पर तो कितना सारा टॉय है, ये देखो बहुत सारा टॉय। ये देखो मुर्गा, और ये देखो दो रेबिट, और ये देखो पक्षी। ये देखो बेबी को तो हमने तो टोपी पहना दिए है कितने अच्छे तरह से। वेरी नाइस, ओके। और ये देखो स्कूटर, कितना प्यारा स्कूटर। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चलो।